Jungle. जनपद शामली की सैकड़ों महिलाओं ने डीएम शामली को प्रार्थना पत्र देकर महिला प्रशिक्षण संस्थान अर्जुनपुरा बागपत पर नौकरी दिलाने के नाम पर करोड़ों रुपए की ठगी करने का आरोप लगाते हुए जमकर हंगामा किया। उन्होंने आरोपी प्रशिक्षण केंद्र संचालक पर अभद्र व्यवहार करने तथा जान से मारने की धमकी दिए जाने का आरोप लगाया है। वहीं महिलाओं को धमकी देने पहुंचे आरोपी ठग के रिश्तेदार की महिलाओं ने जमकर धुनाई की। जनपद शामली की सैकड़ों महिलाओं ने शामली कलेक्ट्रेट पहुंचकर हंगामा व प्रदर्शन किया। नगर के मोहल्ले दानानगर निवासी डोली पत्नी बिल्लू ने डीएम शामली इंदर विक्रम सिंह को प्रार्थना पत्र देकर बताया कि बागपत के अर्जुनपुरा स्थित महिला प्रशिक्षण संस्थान द्वारा 15 अप्रैल 2017 को संस्था से जोड़ा गया था। महिला संस्थान की अध्यक्ष पूजा शर्मा पत्नी कुलदीप शर्मा ने डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर का पद देते हुए सर्विस करने को कहा। सरकारी नौकरी का झांसा देकर करीब 1.5 लाख रुपए रिश्वत ली। पुत्र अश्वनी को नौकरी पर लगाकर 20,000 रुपए प्रति माह देने का आश्वासन दिया, लेकिन मात्र 5 माह में ही 8,000 रुपए प्रति माह दिए और बाकी का रुपया साल के अंत में दिए जाने का आश्वासन दिया। परीक्षण संस्थान के अध्यक्ष पूजा शर्मा ने गरीब महिलाओं को रोजगार देने की योजना बताई और प्रत्येक गांव में 20 प्रेरक बनाने को कहा, जिसका रजिस्ट्रेशन शुल्क 500 रुपए रखा गया, जिसके बदले प्रति माह 8,000 रुपए दिलाने का आश्वासन दिया। महिलाओं ने आरोप लगाया कि प्रेरक के डाउन में 100 महिलाओं का ग्रुप बनाया गया और प्रति महिला से 15 रुपए लिए गए। संस्था के सुपरवाइजर बनने के नाम पर 3,000 रुपए वसूले गए। महिलाओं के साथ ठगी करने वाला युवक का रिश्तेदार कलेक्ट्रेट शामली में पहुंचा और महिलाओं को धमकाने का प्रयास किया, जिस पर महिलाओं ने उक्त युवक की जमकर धुनाई की और बाद में पुलिस को सौंप दिया। महिलाओं ने बताया कि उक्त लोगों ने देश के यूपी, हरियाणा, दिल्ली तथा उत्तराखंड में करीब 80 करोड़ रुपए की ठगी की है, जिसमें आज तक किसी भी राज्य में रोजगार नहीं दिया गया। उन्होंने मामले में जांच कर आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई किए जाने की मांग की है। महिलाओं ने चेतावनी दी, यदि आरोपियों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाती तो वह आंदोलन करेंगी। पूजा शर्मा है बागपत से, वो हमारे पास आई एक संस्था का नाम बताते हुए महिला प्रशिक्षण संस्थान, और उसने कहा कि आपको घर घर महिलाओं को रोजगार दूंगी, आप महिलाओं से फार्म भरवाओ। हमने महिलाओं से फार्म भरवाए सबसे घर घर। किसी ने 500 फाइलें करी, किसी ने 1000 बनाई, किसी ने 100, किसी ने 10 भी, किसी ने 20 भी। इस तरीके से हमारी शामली जिले से ही 4 करोड़ रुपया उनके पास पहुंच चुका। जब हमने काम मांगा तो उन्होंने कहा चलो ट्रेनिंग करा देते हैं। फिर ट्रेनिंग के नाम पे उन्होंने पैसे वसूले। फिर ट्रेनिंग के बाद में 6 महीने हो गए, फिर हमने काम मांगा तो कहने लगी कोई काम नहीं है, जो काम मांगने आता उन्हें चाटे मारो खींच के, और जिसे जरूरी है काम की फिर पैसे जमा कराओ। हर व्यक्ति कितने रुपए की ठगी की? लगभग हमारे शामली से ही 4 करोड़ रुपए जा रहे हैं और पूरे उत्तर प्रदेश, पूरे राज्य से 80 करोड़ रुपए हैं। तो आपने इसकी शिकायत कई बार कर चुकी है, आप यहाँ पे क्या सब जगह डाल रखी है हमने, योगी को, मोदी जी को, यहाँ भी आए थे, हम थाने में भी गए थे। तो क्या कार्रवाई हुई उसमें? कुछ नहीं कार्रवाई दिख रही है हमें। रोज बहका देते हैं, आपको कल बुलावेंगे, आप परसों आना जी, 2 दिन की छुट्टी है जी ये। और आज भी हमारे बराबर में से निकिता शर्मा हनुमान टिल्ले पे से निकल के गई है, उसका क्यों नहीं गिरफ्तार करा? उसका भी तो नाम है। तो क्या चाहते हैं आप? हम उनकी गिरफ्तारी चाहते हैं, हम हमारा इंसाफ चाहते हैं, हमारा पैसा हमें वापस मिले। हमें पैसा चाहिए। जनता, गरीब जनता ने अपने घर से खून पसीने की कमाई, बच्चों के गुल्लक फोड़ के 15 रुपए जमा कराए। वो किस तरीके से कराए हमें पता है। तो जो पूजा शर्मा ने अपनी प्रॉपर्टी बना के बैठ गई 1 साल के अंदर, हमें उसकी प्रॉपर्टी की जांच भी चाहिए। 1 साल के अंदर जो उसने खरीदा है उसकी सारी जांच चाहिए। हमें क्या विरोध करेंगे अगर ये मांग पूरी न हुई? हमारी ये मांग पूरी नहीं हुई तो हम सारी की सारी बैठ के लखनऊ भी जाएंगे और वहाँ तक भी कुछ नहीं हो, धरने देंगे, आत्महत्या करेंगे, हम तेल पटकेंगे केरोसिन का अपने ऊपर, अगर पूजा शर्मा का कुछ नहीं हो। उसने हमें ये कहा था कि तुम्हें रोजगार मिलेगा। अच्छा। महिलाओं को उनसे हमने 15-15 रुपए वाले पैसे भी लिए, उनसे 350 भी लिए। अच्छा। हमने उन्हें मतलब पूरे हमने उन्हें 2500 रुपए दिए एक फाइल पे। अच्छा। उन्होंने हमें काम नहीं दिया, 1 साल हो गया पूरा में। कोई संस्था थी क्या? हाँ जी, महिला। क्या नाम था इसका? MPS के नाम से किया। अच्छा, तो क्या कितनी रुपए की ठगी की गई आपके साथ? कम से कम 4.5 करोड़ रुपया हमारे ये शामली के अंदर। जी वो हमें मुझे धमकी दे रहा था। क्या धमकी दे रहा था? जो कह रहा था कि क्या नाम है, तू मतलब तेरे घर आएंगे और तेरे घर से पैसे लेके जाएंगे, तेरे साथ बदतमीजी करेंगे, इस तरह बोल रहा था। पुलिस प्रशासन ने कह रहा है आपने शिकायत की? पुलिस प्रशासन कुछ नहीं किया, कोई सुनने वाली नहीं है हमारे। किसी ने कुछ नहीं देखा, वैसे सब आ गए मगर ठीक है।